अगर आपको या फिर आपके परिवार में किसी को बार बार खांसी, बलगम या फिर गले में खराश की समस्या रहती है, तो आप काकड़शिंगी का उपयोग कर सकते हैं। आयुर्वेद में काकड़शिंगी को श्वसन तंत्र के लिए बहुत ही उपयोगी माना गया है। यही कारण है कि पौराणिक कालों से इसका उपयोग कफ सिरप या फिर चूर्णों में किया जाता है। यह कफ को संतुलित करती है। 1 से 1.5 ग्राम काकड़शिंगी का चूर्ण बनाकर अगर आप सुबह शाम थोड़े से शहद में मिलाकर लेते हैं, तो आपको 8 से 10 दिन में ही इस समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। ऐसे ही डेली टिप्स के लिए हमारी यूट्यूब चैनल आयुर्वेदा रहस्य को सब्सक्राइब कीजिए।